वेल नमस्कार, वेलकम बैक टू द चैनल। सो टुडे वी विल बी स्टार्टिंग दी चैप्टर 5 ऑफ एनसीईआरटी क्लास 11 ज्योग्राफी। यू नो दैट वी आर ऑन द वे टू कंप्लीट द बुक। सो नेचुरल वेजिटेशन, लेट्स स्टार्ट। हैव यू एवर बीन टू अ फॉरेस्ट फॉर अ पिकनिक? यू माइट हैव श्योरली गॉन टू अ पार्क इफ यू लिव इन अ सिटी, और टू अ मैंगो गुआवा और कोकोनट ऑर्चर्ड इफ यू लिव इन अ विलेज। No, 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 I never gone. How do you differentiate between the natural vegetation and the planted vegetation? The same variety may be found growing wild in the forest under natural conditions, and the same tree may be the planted one in your garden under human supervision. Natural vegetation refers to a plant community that has been left undisturbed over a long time so as to allow its individual species to adjust themselves to climate and soil conditions as fully as possible. India is a land of great variety of natural vegetation. Himalayan heights are marked with temperate vegetation. The Western Ghats and the Andaman and Nicobar Islands have tropical rainforest. The deltaic regions have tropical forests and mangroves. The desert and semi-desert areas of Rajasthan are known for cacti, a wide variety of bushes and thorny vegetation. Depending upon the variations in the climate and the soil, the vegetation of India changes from one region to another. On the basis of certain common features such as predominant vegetation type and climatic regions, Indian forest can be divided into the following groups: tropical evergreen and semi-evergreen forest, tropical deciduous forest, tropical thorn forest, mountain forest, littoral and swamp forest. So Indian forest can be divided into the following groups. Okay, so we got 5 and anything more? No. So basically we are dividing the forest, Indian forest, into 5 groups, that is tropical evergreen and semi evergreen forest, tropical deciduous forest, tropical thorn forest, mountain forest, littoral and swamp forest. Okay, clear? Tropical evergreen and semi evergreen, tropical deciduous, tropical thorn forest, mountain forest, littoral or swamp forest. Okay, let's start the their descriptions. Tropical evergreen and semi evergreen forest. These forests are found in the western slope of the Western Ghats, hills of the northeastern region, and the Andaman and Nicobar Island. Ditto question, the line to line was just copied in the BPSC examination. I was just checked their previous year question paper, I mean this year question paper of PGT Geography. The same line was just copied. So you see that the importance of NCERT. I don't think there will be much deviation in the EMRS exam 2. By the way, I am not getting the NVS, KVS like examination previous year questions. So if you have, please let me know in the comment section. Give me your Telegram ID, or you can message me on Telegram at the rate GOKG0. I just writing it here for your convenience. So at the rate, so it will be help for all, right? Because I will analyze them and I will share them in my channel. KG and 0, ये ID है, बस इसमें आपको आप message करना है, तो या फिर directly आप send कर सकते हो आपका जो question paper है, मैं समझ लूँगा। चलिए अब देखते हैं। They are found in warm and humid areas with an annual precipitation of over 200 cm and mean annual temperature about 22 degrees Celsius. This is very very important. The tropical evergreen and semi-evergreen forest are found in the area where rainfall is 200 cm and temperature is above 22 degrees centigrade. Tropical evergreen forests are well stratified with layers closer to the ground and are covered with shrubs and creepers with short structured trees followed by tall variety of trees in these forests. Trees reach great heights up to 60 meters or above. There is no definite time for trees to shed their leaves, flowering and fruition. As such, these forests appear green all the year round. Species found in these forests include rosewood, mahogany, ani, ebony, etc. The semi-evergreen forests are found in the less rainy parts of this region. Such forests have a mixture of evergreen and moist deciduous trees. The underground climbers
provide an evergreen character to these forests. Main species are white cedar, hollow, and kale. Okay, so if you can remember that is very good, but I don't know. So let's repeat once again. Tropical evergreen forests are well stratified with layers closer to the ground and are covered with shrubs and creepers with short structured trees followed by tall variety of trees. In these forests, trees reach great heights up to 60 meter or above. There is no definite time for trees to shed their leaves, flowering and fruition. As such, these forests appear green all the year round. Species found in these forests include rosewood, mahogany, ani and ebony. So at least ये नाम आपको याद रखना है, कभी कभी पूछा जा सकता है कि rosewood, mahogany, ani, ebony ये कौन सी फॉरेस्ट की ट्रीज है, ठीक है? तो rosewood, mahogany, ani, ebony ये सारे ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट का ट्रीज है। अब देखो सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट में क्या पाया जाता है, फाउंड इन द लेस रेनी पार्ट्स ऑफ दिस रीजन। सच फॉरेस्ट हैव अ मिक्सचर ऑफ एवरग्रीन एंड मॉइस्ट डेसिडुअस ट्रीज। The underground climbers provide an evergreen character to this forest. Main species are white cedar, hollow, and kale. Cedar, hollow, and kale. Okay. So this is the natural vegetation map. बहुत ही अच्छी है. I always say better than your atlas maps. बाय द वे एटलास में ये सारी मैप जो है अच्छे से दिया रहता है क्योंकि उतनी कंजेस्टेड नहीं है ये सारे मैप, बट मेरे को प्लेस वाली लोके मैप्स बिल्कुल पसंद नहीं आते। चलो, द ब्रिटिश वेयर एवर ऑफ द इकोनॉमिक वैल्यू ऑफ द फॉरेस्ट इन इंडिया, हेंस लार्ज स्केल एक्सप्लॉयटेशन ऑफ दीज फॉरेस्ट वॉज स्टार्टेड। द स्ट्रक्चर ऑफ फॉरेस्ट वॉज ऑल्सो चेंज्ड। द ओक फॉरेस्ट इन गारोवाल एंड कुमायन आर रिप्लेस्ड बाई पाइन व्हिच वॉज नीडेड टू ले रेलवे लाइंस। Forests are also cleared for introducing plantations of tea, rubber, and coffee. The British also use timber for construction activities as it acts as an insulator of heat. The productional use of forests was thus replaced by commercial uses. Now, tropical deciduous forests. So, these are the most widespread forests in India. They are also called the monsoon forest. They spread over regions which receive rainfall between 70 to 200 centimeter. On the basis of the availability of water, these forests are further divided into moist and dry deciduous. The moist deciduous forests are more pronounced in the regions which record rainfall between 100 to 200 centimeter. These forests are found in the northeastern states along with foothills of the Himalayas, eastern slopes of the Western Ghats and Odisha. Teak, Sal, Sisam, Hura, Mahua, Amla, Simul, Kusan, Kusum and Sandalwood etc. the main species of these forests. So sandalwood is a moist deciduous forest tree. Sandalwood, Sisam, Sal ये सारे moist deciduous trees forest है और ये उड़ीसा में पाया जाएगा, वेस्टर्न घाट्स में पाया जाएगा एंड फुटहिल्स ऑफ द हिमालयज में मिलेगा। ओके, तो क्या क्या ट्रीज है फिर से एक बार, आमला, शिमुल, कुसुम, सैंडलवुड, साल, शीशम, हुरा, महुआ, टीक, ये सारे जो है मॉइस्ट डेसिडुअस फॉरेस्ट से फॉरेस्ट की ट्रीज है। अब ड्राई डेसिडुअस फॉरेस्ट कवर्स वास्ट एरियाज ऑफ द कंट्री व्हेयर रेनफॉल रेंजेस बिटवीन 70 to 100 सेंटीमीटर। ऑन द वेटर मार्जिन इट हैज ए ट्रांजिशन एंड to the moist deciduous, while on the drier margin to the north thorn forest. These forests are found in the rainier areas of the peninsula. Okay, and the plants of Uttar Pradesh and Bihar in the higher rainfall plains of Uttar Pradesh and Bihar in the higher rainfall regions of peninsular plateau and the northern Indian plain. These forests have a parkland landscape which open stretches in which teak and other trees interspersed with patches of grass and are common. As the dry season begins, the trees shed their leaves completely and the forest appears like a vast grassland with naked trees all around. Tendu, Paulas, Amlatas, Bale, Coir, Axelwood, etc. the common trees of this forest. So, yes, the dry deciduous forest ka trees hai. Kya kya? Tendu hai, Paulas hai, Amlatas hai, Bale hai, Coir hai, Axelwood, etc. the common trees of this forest. In the western and southern part of Rajasthan, vegetation cover is very scanty due to low rainfall and overgrazing.
ओके सो टेंडू पॉलस अम्लतज बेल खोयर एक्सेलूड एटसेट्रा दी कॉमन ट्रीज ऑफ दिस फॉरेस्ट इन दी वेस्टर्न एंड साउदर्न पार्ट ऑफ राजस्थान वेजिटेशन कवरेज वेरी स्कैंटी ड्यू टू लो रेनफॉल एंड ओवर ग्रेजिंग. Now tropical thorn forests. So, tropical thorn forests occur in the areas which receive rainfall less than 50 centimeter. Tropical thorn forest receive less than 50 centimeter. These consist of a variety of grasses and shrubs. It includes semi-arid areas of southeast Punjab, Haryana, Rajasthan, Gujarat, Madhya Pradesh, and Uttar Pradesh. In these forests, plants remain leafless for most part of the year and give an expression of scrub vegetation. Important species found are babul bear and wild date palm, khoyer neem, khajri, palas, etc. Tasoki grass grows up to a height of 2 meters as the undergrowth. So tropical thorn forest occur in the areas which receive rainfall less than 50 centimeters. Remember this rainfall category, okay, it can be asked or it can be confusing during if question asked on that. So remember very carefully कि ट्रॉपिकल थॉर्न फॉरेस्ट का रेनफॉल क्या है 50 सेंटीमीटर है. ऐसे ही हमने डेसीडुअस फॉरेस्ट का देखा तो ट्रॉपिकल डेसीडुअस में देखो 70 to 200 सेंटीमीटर है. फिर इसको दो हिस्से में बांटा जा रहा है, एक हो गया ड्राई, ड्राई में हो गया 70 to 100, मॉइस्ट में हो गया 100 to 200. और हम पहले देखा था क्या ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट वाला, तो ट्रॉपिकल एवरग्रीन में होता है आपका 200 सेंटीमीटर रेनफॉल. ओके 200 सेंटीमीटर रेनफॉल 22 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर होता है, तो ये बात है. ओके नेक्स्ट अब हम मूव करेंगे ट्रॉपिकल माउंटेन फॉरेस्ट पर. इन माउंटेनस एरियाज द डिक्रीज इन टेम्परेचर विथ इंक्रीजिंग ऑल्टीट्यूड लीड्स टू ए कॉरेस्पॉन्डिंग चेंज इन नेचुरल वेजिटेशन. माउंटेन फॉरेस्ट कैन बी क्लासिफाइड इनटू टू टाइप्स, द नॉर्दर्न माउंटेन फॉरेस्ट एंड द साउदर्न माउंटेन फॉरेस्ट. Southern mountain forest, right? So in mountainous areas, the decrease in temperature with increasing altitude leads to a corresponding change in natural vegetation. Mountain forest can be classified into two types, the northern mountain forest and the southern mountain forest. The Himalayan ranges show a succession of vegetation from the tropical to the tundra which changes in the altitude. Deciduous forests are found in the foothills of the Himalayas. Remember this statement ki deciduous forests are found in the foothills of the Himalayas. Humko bahut confusion ho sakta hai ki terai region hai wahan par to swampy region hai, to I think deciduous forest nahi honge, but aisa nahi hai. Deciduous forests are found in the foothills of the Himalayas. Okay, the Himalayan ranges show a succession of vegetation from the tropical to the tundra. और यहाँ पर हाइट के अकॉर्डिंग जो वेजिटेशन टाइप है वो चेंज होता है, इसलिए ये सेंटेंस लिखा गया है द हिमालयन रेंजेस शो अ सक्सेशन ऑफ वेजिटेशन फ्रॉम द ट्रॉपिकल टू द टुंड्रा व्हिच चेंज इन विद ऑल्टीट्यूड. डेसीडस फॉरेस्ट आर फाउंड इन द फुटहिल्स ऑफ द हिमालय. इट इज सक्सीडेड बाय द वेट टेम्परेट टाइप ऑफ फॉरेस्ट बिटवीन एन ऑल्टीट्यूड ऑफ 1000 to 2000 meters. तो देखो इस साइट को क्लासीफाई किया जा रहा है कि ये हिमालय है, तो इसका बेस में हमको क्या मिल रहा है, डेसीडस फॉरेस्ट मिल रहा है. यहाँ पर बेस में डेसीडस फॉरेस्ट मिल रहा है. ओके देन 1000 to 2000 के बीच में, 1000 to 2000 के बीच में हमको क्या मिल रहा है, देखो वेट टेम्परेट फॉरेस्ट, वेट टेम्परेट टाइप ऑफ फॉरेस्ट यहाँ पर देखने को मिल रहा है 1000 to 2000 में. वेट टेम्परेट टाइप ऑफ फॉरेस्ट इन दी हायर हिल्स रेंजेस ऑफ नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया हिली एरियाज ऑफ वेस्ट बंगाल एंड उत्तरांचल एवरग्रीन ब्रॉड लीफ ट्रीज सच एज ओक एंड चेस्टनट आर प्रीडोमिनेंट. तो नेम भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है. सो इन द हायर हिल रेंजेस ऑफ नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया हिली एरियाज ऑफ वेस्ट बंगाल एंड उत्तरांचल एवरग्रीन ब्रॉड लीफ ट्रीज सच एज ओक चेस्टनट प्रीडोमिनेंट. तो ये वेट टेम्परेट टाइप ऑफ फॉरेस्ट के अंदर कौन कौन सी ट्री आती है कि देखो ओक आता है, चेस्टनट आता है एंड ब्रॉड लीफ ट्रीज सच एज ओक एंड चेस्टनट, ये कॉमन है. यार कहाँ पर मिलेगा, नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया में मिलेगा, वेस्ट बंगाल में जो हिली रीजन है दार्जिलिंग कालिम्पोंग लाइक दैट एंड उत्तरांचल में ये आपको मिलते हैं ओक एंड चेस्टनट. ये वेट टेम्परेट टाइप ऑफ फॉरेस्ट है जो कि एक माउंटेन टाइप ऑफ फॉरेस्ट है. बिटवीन 1500 to 1750
यू नो सी 1750 मीटर। पाइन फॉरेस्ट आर ऑल्सो वेल डेवलप्ड इन दिस जोन। तो पाइन जो है देखो 1500 से लेकर 1750 के बीच लोकेटेड है। पाइन फॉरेस्ट आर वेल डेवलप्ड इन दिस जोन विच चीर पाइन एज ए वेरी यूजफुल कमर्शियल ट्री देवदार ए हाईली वैल्यूड एंडेमिक स्पीशीज ग्रोज मेनली इन दी वेस्टर्न पार्ट ऑफ द हिमालयन रेंज। तो ये कहाँ पर मिलते हैं, वेस्टर्न पार्ट ऑफ द हिमालयन रेंज में मिलते हैं। और पाइन देवदार जो है 1500 to 1750 के हाइट में लोकेटेड है। सिमिलरली द चीनार एंड द वॉलनट विच सस्टेन द फेमस कश्मीर हैंडीक्राफ्ट बिलोंग टू दिस जोन। ऐसे चीनार वॉलनट आर लाइक दिस ट्रीज आर लोकेटेड इन दिस जोन 1500 to 1750। ब्लू पाइन एंड स्प्रूस अपीयर एट ऑल्टीट्यूड्स 2225 to 3084। सो यू कैन से इट कि 2200 से लेकर 3350 तक जो है ब्लू पाइन और स्प्रूस जो है ये लोकेटेड है। काफ़ी आर्बिट्ररी है, ऐसे नहीं क्लासीफाई कौन करते, याद रखना मुश्किल हो जाएगा। तो फिर एट मेनी प्लेसेस इन दिस जोन टेम्परेट ग्रासलैंड्स आर ऑल्सो फाइन ओके बट इन दी हायर रीचेस देयर इज ए ट्रांजिशन टू एल्पाइन फॉरेस्ट एंड पैस्चर्स। सिल्वर फर्स जूनिपर्स पाइन बीचेस एंड रोडोडेंड्रॉन्स अकर बिटवीन 3000 to 4000। तो ये रोडोडेंड्रॉन जो है देखो 3000 to 4000 के बीच में रहता है, और सिल्वर फर्स जूनिपर्स पाइन्स ये सारे ट्रीज भी 3000 to 4000 के बीच में मिलता है। हाउएवर दीज पैस्चर्स आर यूज एक्सटेंसिवली फॉर ट्रांसह्यूमंस बाई ट्राइब्स लाइक गुजर्स दी बकरवाल्स भोटियाज एंड दी गद्दीज। तो ये सारे ट्राइब्स यहाँ पर रहता है हिमालयस में, गुजर्स बकरवाल्स भोटियाज गद्दीज। द साउदर्न स्लोप ऑफ द हिमालयज कैरी ए थिकर वेजिटेशन कवर बिकॉज ऑफ रिलेटिवली हायर प्रेसिपिटेशन दैन दी ड्रायर नॉर्थ फेसिंग स्लोप्स। तो हिमालय का जो साउदर्न फेसिंग स्लोप है यानी चाइना के साइड पे, सॉरी हमारे साइड पे साउदर्न फेसिंग स्लोप है। साउदर्न स्लोप ऑफ द हिमालयज कैरी ए थिकर वेजिटेशन कवर बिकॉज ऑफ रिलेटिवली हायर प्रेसिपिटेशन, क्योंकि प्रेसिपिटेशन इधर ही हायर होंगे ना, इधर से साउथ वेस्ट मानसून जाएगा। तो या ओके तो नॉर्थ फेसिंग स्लोप हम चाइना साइड को बोलते हैं, क्योंकि हमारा साउदर्न हेमिस्फीयर किधर है, इधर नीचे है, तो डेफिनेटली उसको हम साउदर्न से फेस कर रहे हैं, तो उसको नॉर्थ फेसिंग स्लोप बोल साउदर्न फेसिंग स्लोप बोल रहा है। और जो नॉर्थन पोल को फेस कर रहा है उसको हम नॉर्थ फेसिंग स्लोप बोलते हैं, किसी भी पर्टिकुलर जो है फीचर की, माउंटेन की कह सकते हैं, बेसिकली ये कॉन्सेप्ट यूज होता है। एट हायर ऑल्टीट्यूड्स मॉसेस एंड लाइकेंस फॉर्म पार्ट ऑफ द तुंद्रा वेजिटेशन। एट हायर ऑल्टीट्यूड्स हायर ऑल्टीट्यूड मॉसेस एंड लाइकेंस फॉर्म पार्ट ऑफ द तुंद्रा वेजिटेशन। तो एकदम जो हायर रीजन है, ऑल्टीट्यूड है, वहाँ पर तुंद्रा वेजिटेशन मिलते हैं, मॉसेस लाइकेंस ये सारे रहता है, रोडोडेंड्रॉन्स जो है, जूनिपर जो है, पाइन बार्च ये सारे 3000 to 4000 मीटर में मिल जाते हैं। और उसके नीचे वाला पोर्शन है जो कि 2225 से लेकर 3048 मीटर तक होता है, इसमें ब्लू पाइन और स्प्रूस मिलता है। और उसके बाद आता है आपका 1500 to 1750 वाला जोन, थर्ड जोन। तो यहाँ पर आपको देवदार, चीर पाइन, तो यहाँ पर भी चीर पाइन मिलता है आपको, ठीक है, चीर पाइन। और उसके बाद हमने और भी एक पढ़ा जैसे कि 3000 to 400 पर भी चीर पाइन मिलता है, बार्च मिलता है। तो क्या हो गया, वो क्या हुआ ये पता नहीं। अब देखो देवदार जो है वो 1500 to 1700 बीच के मिलता है, देन चीनार वॉलनट ये सारे भी वहीं पर मिलते हैं। अब उसके नीचे है 1000 to 2000 वाला लेयर जहाँ जो वेस्ट बंगाल उत्तरांचल यही सब में मिलता है। और यहाँ पर ट्रीज जो है वो ओक एंड चेस्टनट आर प्रीडोमिनेंट, राइट। देन उसके नीचे जो सबसे लोएस्ट लेयर है वहाँ पर आपको डेसीडस फॉरेस्ट देखने को मिलते हैं। तो ये हो गया आपका जो है जोनेशन कह सकते हो एक तरीके का मंटन फॉरेस्ट का, ओके। नाउ नेक्स्ट, अच्छा और भी है, दी साउदर्न माउंटेन फॉरेस्ट इंक्लूड दी फॉरेस्ट फाउंड इन थ्री डिस्टिंक्ट एरियाज ऑफ पेनिनसुलर इंडिया विच दी वेस्टर्न घाट्स। साउदर्न माउंटेन फॉरेस्ट या फिर माउंटेन फॉरेस्ट क्या पढ़ रहे थे हम भाई, मैं तो माउंटेन फॉरेस्ट पढ़ रहे थे, साउदर्न माउंटेन फॉरेस्ट कहाँ से आ चला गया, देख लेते एक बार। माउंटेन फॉरेस्ट, हाँ
तो माउंटेन फॉरेस्ट कैन बी क्लासिफाइड इनटू टू टाइप, दैट इज नॉर्दर्न माउंटेन फॉरेस्ट एंड दी साउदर्न माउंटेन फॉरेस्ट। ये हमने पढ़ा था ओके। सो दी साउदर्न माउंटेन फॉरेस्ट इंक्लूड दी फॉरेस्ट फाउंड इन थ्री डिस्टिंक्ट एरियाज ऑफ पेनिनसुलर इंडिया। साउदर्न माउंटेन फॉरेस्ट इंडिया के बेसिस के डिवाइड कर रहा है, इंडिया दी वेस्टर्न घाट दीप इंडिया एंड दी नीलगिरीज, एज दे आर क्लोजर टू दी ट्रॉपिक्स एंड ओनली 1500 मीटर अबव दी सी लेवल। वेजिटेशन इज टेम्परेट इन दी हायर रीजन एंड सब ट्रॉपिकल ऑन द लोअर रीजन ऑफ दी वेस्टर्न घाट्स ओके। टेम्परेट वेजिटेशन इज टेम्परेट इन दी हायर रीजन एंड सब ट्रॉपिकल एट दी लोअर रीजन ऑफ दी वेस्टर्न घाट्स स्पेशली केरला तमिलनाडु एंड कर्नाटक। सो टेम्परेट भी मिलते हैं, सब ट्रॉपिकल भी मिलते हैं। दी टेम्परेट फॉरेस्ट आर कॉल्ड शोलाज इन द नीलगिरीज। तो ये इंपॉर्टेंट है कि टेम्परेट फॉरेस्ट इन द नीलगिरीज आर कॉल्ड एज शोलाज। सोलाज टेम्परेट फॉरेस्ट इन द नीलगिरीज आर कॉल्ड सोलाज। सम ऑफ द अदर ट्रीज ऑफ दिस फॉरेस्ट ऑफ इकोनॉमिक सिग्निफिकेंस इंक्लूड मैग्नोलिया, लॉरेल, सिंकोना एंड वाटल। सच फॉरेस्ट आर ऑल्सो फाउंड इन द सतपुरा एंड माइकल रेंज। सच फॉरेस्ट आर ऑल्सो फाउंड इन द सतपुरा एंड माइकल रेंज। सो सोला, ये टर्म याद रखना, सोलाज। सोलाज नीलगिरीज में लोकेटेड है, सोलाज ओके। सोलाज नीलगिरीज सोलाज टेम्परेट फॉरेस्ट है। और अनाईमलाई एंड पलानी हिल्स वहाँ पर भी बोला जाता है सोलाज ओके। सो नीलगिरी अनाईमलाई एंड पलानी मेनली साउदर्न माउंटेन फॉरेस्ट को जो है हम टेम्परेट फॉरेस्ट को स्पेशली सोलाज बोलेंगे। सम ऑफ द अदर ट्रीज ऑफ दिस फॉरेस्ट इकोनॉमिक सिग्निफिकेंस इंक्लूड दी मैग्नोलिया, लॉरेल, सिंकोना एंड वाटल। सच फॉरेस्ट आर ऑल्सो फाउंड इन द सतपुरा एंड द माइकल रेंजेस। देन लिटोरल एंड स्वम्प फॉरेस्ट। इंडिया हैज ए रिच वैरायटी ऑफ वेटलैंड हैबिटेट्स। अबाउट 70% ऑफ दिस कंप्राइजेज एरियाज अंडर पैडी कल्टिवेशन। लिटोरल एंड स्वम्प फॉरेस्ट ओके। सो इंडिया हैज ए रिच वैरायटी ऑफ वेटलैंड हैबिटेट्स। अबाउट 70% ऑफ दिस कंप्राइजेज एरियाज अंडर पैडी कल्टिवेशन। द टोटल एरिया ऑफ वेटलैंड इज 3.9 मिलियन हेक्टेयर्स। टू साइट्स चिलिका लेक ओडिशा एंड केवलाडेव नेशनल पार्क भरतपुर आर प्रोटेक्टेड एज वाटरफाउल हैबिटेट्स अंडर द कन्वेंशन ऑफ वेटलैंड्स ऑफ इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस रामसर कन्वेंशन। सो लिटरल एंड स्वम्प फॉरेस्ट इंडिया हैज रिच वैरायटी ऑफ वेटलैंड हैबिटेट्स। अबाउट 70% ऑफ दिस कंप्राइज एरियाज अंडर पैडी कल्टिवेशन राइट। बट ये पैडी कल्टिवेशन फॉरेस्ट को अंडर कंसिडर करेंगे क्या। द टोटल एरिया ऑफ वेटलैंड इज 3.9 मिलियन हेक्टेयर्स। टू साइट्स चिलिका लेक ओडिशा एंड केवलाडेव नेशनल पार्क भरतपुर आर प्रोटेक्टेड एज वाटरफाउल हैबिटेट्स अंडर द कन्वेंशन ऑफ वेटलैंड्स ऑफ इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस रामसर कन्वेंशन। बट रामसर साइट तो और भी है ओके, देखना पड़ेगा इसको। तो चिलिका लेक जो है, केवलाडेव नेशनल पार्क है, ये सर आप याद रखो कि लिटरल स्वाम फॉरेस्ट के कैटेगरी में आते हैं। और रामसर कन्वेंशन एंड इंटरनेशनल कन्वेंशन इज एन एग्रीमेंट, सॉरी इंटरनेशनल कन्वेंशन इज एन एग्रीमेंट अमंग मेंबर स्टेट्स ऑफ द यूनाइटेड नेशन, दैट इज एन इंटरनेशनल कन्वेंशन राइट। सो इंटरनेशनल कन्वेंशन हम उसी के बोलेंगे कि कोई भी इंटरनेशनल कंट्री एग्रीमेंट कर ले तो इंटरनेशनल कन्वेंशन नहीं है, उसको यूएन का भी पार्ट होना पड़ेगा ठीक है। द कंट्रीज वेटलैंड्स हैव बीन ग्रुप्ड इनटू 8 कैटेगरीज। द रिजर्वायर्स ऑफ द डेक्कन प्लेटू इन द साउथ टुगेदर विद द लैगून्स एंड अदर वेटलैंड्स ऑफ द साउदर्न वेस्ट कोस्ट। द वास्ट सैलाइन एक्सपेंसेस ऑफ राजस्थान, गुजरात एंड गल्फ ऑफ कच्छ। फ्रेश वाटर लेक्स एंड रिजर्वायर्स फ्रॉम गुजरात ईस्टवर्ड्स थ्रू राजस्थान, केवलाडेव नेशनल पार्क्स एंड मध्य प्रदेश। द डेल्टा वेटलैंड्स एंड लेगून्स ऑफ इंडिया ईस्ट कोस्ट, चिलिका लेक एंड द फ्रेश वाटर मार्शेस ऑफ द गैंगेटिक प्लेन, द फ्लैट प्लेन्स ऑफ द ब्रह्मपुत्र, द मार्शेस एंड स्वाम्प्स इन द हिल्स ऑफ नॉर्थ ईस्ट इंडिया एंड द हिमालयन फुटहिल्स, द लेक्स एंड रिवर्स ऑफ द माउंटेन रीजन ऑफ कश्मीर एंड लद्दाख एंड द मैनग्रोव फॉरेस्ट एंड अदर वेटलैंड्स ऑफ द आइलैंड्स आर्क्स ऑफ द अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स। मैनग्रोव्स ग्रो अलोंग द कोस्ट इन द सॉल्ट मार्शेस, टाइडल क्रीक्स, मड फ्लैट्स एंड एस्चुरीज। दे कंसिस्ट ऑफ ए नंबर ऑफ सॉल्ट टॉलरेंट स्पीसीज ऑफ प्लांट्स, क्रिस क्रॉस्ड बाय क्रीक्स ऑफ स्टैग्नेंट वाटर एंड टाइडल फ्लोज। दिस फॉरेस्ट गिव शेल्टर टू ए वाइड वैरायटी ऑफ बर्ड्स। इन इंडिया द मैनग्रोव फॉरेस्ट स्प्रेड ओवर 6,740 स्क्वायर किलोमीटर, विच इज 7% ऑफ द वर्ल्ड्स मैनग्रोव फॉरेस्ट। 7% अराउंड 7% मैनग्रोव फॉरेस्ट इज लोकेटेड इन इंडिया। दिस रिमेंबर दिस स्टैटिस्टिक राइट। सो वी हैव आवर कंट्री रैंक इज 7 ऑल्सो यू नो एंड वी हैव ऑल्सो मैनग्रोव दैट इज ऑल्सो 7%। सो आई थिंक नाउ यू कैन रिमेंबर इट इजिली। द दे आर हाईली सी वन थिंग आई थिंक कि इंटरलिंकिंग इज मच हेल्पफुल और मच मोर रिमेंबरेबल दैन दी निमोनिक। सो यू ट्राई टू इंटर रिलेट राइट, को रिलेट की अटैच वन इंफॉर्मेशन टू दी अनदर राइट। सो द इट विल क्रिएट अ चेन एंड यू विल ईजिली रिमेंबर ऑल द इंफॉर्मेशन ओके। लेट्स ट्राई, बट डेफिनेटली दिस इज नॉट अ फुल प्रूफ फार्मूला, बट आई लाइक इट एंड
That's it. Because I try to form mnemonic, why I am not good at mnemonic formation, but sometimes I copy the mnemonics, you know, the YouTube में share होती है जो सारी चीज़ें, but उससे हमको मेरा याद नहीं, मतलब mnemonic ही भूल जाता हूँ मैं, फिर तो क्या ही हुआ ना, मेरे को mnemonic भी मुकस तो कर मतलब रटना पड़ा और जो information है उसको भी रटना पड़ा, तो फिर दोनों की याद रखना पड़ रहा है, मतलब ऐसे होता है कभी कभी बार, तो ठीक है एक दो बार काम चल जाता है निमोनिक से, जैसे कि आपको कोई पैटर्न में याद रखना है, बट एज ए फॉर इन्फॉर्मेशन टू रिकॉल द इन्फॉर्मेशन वो एक्चुअल में काम का नहीं होता ठीक है। मान लो आपको कोई सीक्वेंस याद रखना है तब निमोनिक काम आता है, बाकी सारे बेकार है। दे आर हाईली डेवलप्ड इन द अंडमान एंड निकोबार आइलैंड चांदी सुंदरबन ऑफ वेस्ट बंगाल। तो सिर्फ सुंदरबन में भी नहीं मिलते मैंग्रोव फॉरेस्ट, अंडमान निकोबार में मिलते हैं और अदर एरियाज भी है, जैसे कि महानदी डेल्टा है, गोदावरी डेल्टा है, कृष्णा डेल्टा है, तो यहाँ ये सब जगह पर भी जो है आपको मैंग्रोव फॉरेस्ट मिलता है। अब देखने वाली बात है कि इंडिया में सबसे ज़्यादा मैंग्रोव फॉरेस्ट कहाँ पर है, तो डेफिनेटली सुंदरबन में ही होगा आई थिंक। दिज फॉरेस्ट टू आर बींग एनक्रॉस्ड अपन एंड हेंस नीड कंजर्वेशन। Now forest cover in India, according to state records, the forest area covers 23.28% of the total land area of the country. It is important to note that the forest area and the actual forest cover are not the same. The forest area is the area notified and recorded as the forest land irrespective of the existence of trees, while the actual forest cover is the area occupied by forest with canopy. The former is based on the records of the state revenue department, while the latter is based on aerial photographs and satellite imageries. In 2001 the actual forest, फिर ये मतलब क्या फ़ायदा हुआ मेरे को फॉरेस्ट चाहिए, तो अगर एरियल फोटोग्राफ से मेरे को फॉरेस्ट की एक्चुअल डेटा मिल रहा है तो वहीं से लेना ये लो ना यार, क्या कर रहे हो यार पता नहीं। इन 2001 द एक्चुअल फॉरेस्ट कवर वॉज ओनली 20.55% ऑफ द फॉरेस्ट कवर, द शेयर ऑफ डेंस एंड ओपन फॉरेस्ट वॉज 12.60% एंड 7.87% रेस्पेक्टिवली। बोथ फॉरेस्ट एरिया एंड फॉरेस्ट कवर वेरी फ्रॉम स्टेट टू स्टेट। लक्षद्वीप है 0% फॉरेस्ट एरिया, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स हैव 86.93%। मोस्ट ऑफ द स्टेट्स विथ लेस देन 10% ऑफ द फॉरेस्ट आर लाई इन द नॉर्थ एंड नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट ऑफ द कंट्री, दिज आर राजस्थान, गुजरात, पंजाब, हरियाणा एंड दिल्ली। ओके सो बोथ फॉरेस्ट एरिया एंड फॉरेस्ट कवर वेरी फ्रॉम स्टेट टू स्टेट। लक्षद्वीप है 0% फॉरेस्ट एरिया, ये भाई ये तो कमाल हो गया, लक्षद्वीप है 0% फॉरेस्ट एरिया ऐसे कैसे हो सकते हैं। अंडमान एंड निकोबार आइलैंड है 86.93%। ओके बोथ फॉरेस्ट एरिया एंड फॉरेस्ट कवर वेरी फ्रॉम स्टेट टू स्टेट। मोस्ट ऑफ द स्टेट्स विद लेस देन 10% ऑफ फॉरेस्ट आर लाइन द नॉर्थ एंड नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट ऑफ द कंट्री, तो ये नॉर्थ एंड नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में जो पड़ेगी उसमें फॉरेस्ट कम है, जैसे राजस्थान, गुजरात, पंजाब, हरियाणा एंड दिल्ली। तो ये इन्फॉर्मेशन थोड़ा याद रखने वाली बात है कि लक्षद्वीप में कोई भी फॉरेस्ट नहीं है, 0% है, तो ऐसा हो सकता है क्या एक्चुअल में। मोस्ट ऑफ फॉर द फॉरेस्ट इन पंजाब एंड हरियाणा हैव बीन क्लियर फॉर कल्टिवेशन, बहुत अच्छी बात है। स्टेट्स विद 10-20% फॉरेस्ट आर एरिया आर तमिलनाडु एंड वेस्ट बंगाल। इन पेनिनसुलर इंडिया एक्सक्लूडिंग तमिलनाडु, दादरा नगर हवेली एंड गोवा, द एरिया अंडर फॉरेस्ट कवर इज 20-30%। द नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स आर मोर देन 30% ऑफ द लैंड अंडर फॉरेस्ट। हिली टोपोग्राफी एंड हैवी रेनफॉल आर गुड फॉर फॉरेस्ट ग्रोथ। देयर इज ए लॉट ऑफ वेरिएशन इन एक्चुअल फॉरेस्ट कवर, विच रेंजेस फ्रॉम 9.56% इन जम्मू एंड कश्मीर टू 84.01% इन अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स। फ्रॉम द टेबल शोइंग द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ फॉरेस्ट्स इन इंडिया, इट इज क्लियर दैट देयर आर 15 स्टेट्स वेयर द स्टेट वेयर द फॉरेस्ट कवर इज मोर देन 1/3 ऑफ द टोटल एरिया, which is the basic requirement for maintaining the ecological balance. On the basis of the percentage of the actual forest cover, the states have been grouped into 4 regions. Okay. तो हमने कहाँ तक पढ़ी? There is a lot of variation इन एक्चुअल फॉरेस्ट कवर विच रेंजेस फ्रॉम 9.56% इन जम्मू एंड कश्मीर टू 84.01% इन अंडमान एंड निकोबार आइलैंड। फ्रॉम द टेबल शोइंग द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ फॉरेस्ट इन इंडिया, इट इज क्लियर दैट देयर आर 15 स्टेट्स वेयर द फॉरेस्ट कवर इज मोर देन 1/3 ऑफ द टोटल एरिया, विच इज द बेसिक रिक्वायरमेंट ऑफ फॉर मेंटेनिंग द इकोलॉजिकल बैलेंस। ऑन द बेसिस ऑफ द परसेंटेज, तो इकोलॉजिकल बैलेंस मेंटेन करने के लिए हमको 1/3 ऑफ द एरिया का फॉरेस्ट होना चाहिए, ठीक है। मान लो 100 किलो स्क्वायर किलोमीटर की एरिया है तो हमको कितना चाहिए,
वन थर्ड मतलब 33 के आसपास हमको फॉरेस्ट चाहिए होंगे। ऑन द बेसिस ऑफ परसेंटेज ऑफ द एक्चुअल फॉरेस्ट कवर द स्टेट्स हैव बीन ग्रुप्ड इनटू फोर रीजन। तो ऑन द बेसिस ऑफ फॉरेस्ट कवर द स्टेट्स आर डिवाइडेड इनटू फोर रीजन, दैट इज हाई कॉन्सेंट्रेशन, मीडियम कॉन्सेंट्रेशन, लो कॉन्सेंट्रेशन, वेरी लो कॉन्सेंट्रेशन। तो अगर 40 से ज़्यादा है तो हाई हो गया, 20 to 40 के बीच में है तो मीडियम है, 20 के नीचे है, 10 to 20 है तो लो है, और लेस देन 10 है तो वो है आपका वेरी लो है। ओके, नाउ फॉरेस्ट कंजर्वेशन। सो फॉरेस्ट हैव एन इंट्रिकेट इंटर रिलेशनशिप विथ लाइफ एंड एनवायरनमेंट, दिस प्रोवाइड न्यूमरस डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट एडवांटेजेस टू आवर इकोनॉमी एंड सोसाइटी, हेंस कंजर्वेशन ऑफ फॉरेस्ट इज ऑफ वाइटल इंपॉर्टेंस टू द सर्वाइवल एंड प्रॉस्पेरिटी ऑफ ह्यूमन काइंड। अकॉर्डिंगली द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया प्रपोज टू हैव ए नेशन वाइड फॉरेस्ट कंजर्वेशन पॉलिसी एंड अडॉप्टेड अ फॉरेस्ट पॉलिसी इन 1952 व्हिच वाज फर्दर मॉडिफाइड इन 1988। अकॉर्डिंग टू द न्यू फॉरेस्ट पॉलिसी द गवर्नमेंट विल एम्फसाइज सस्टेनेबल forest management in order to conserve and expand forest reserve on the one hand and to meet the needs of local people on the other. The forest policy aimed at bringing 33% of the geographical areas under forest cover, maintaining environmental stability and to restore forests where ecological balance was disturbed. Conserving the natural heritage of the country, its biological diversity and genetic pool, check soil erosion, extension of the desert lands and reduction of floods and droughts, increasing the forest cover through social forestry and afforestation on degraded land, increasing the productivity of forest to make timber, fuel, fodder and food available to rural population dependent on forests and encourage the substitution of wood, creating of a massive people's movement involving women to encourage planting of trees, stop felling of trees and thus reduce pressure on the existing forest. Forest and life. To a vast number of tribal people, the forest is a home, a livelihood, their very existence. It provides them food, fruits of all kinds, edible leaves, honey, nourishing roots and wild game. It provides them with material to build their houses and items for practicing their arts. The importance of forest in tribal economy is well known, as they are the source of sustenance and livelihood for tribal communities. It is commonly believed that the tribal communities live in harmony with nature and protect forests. Out of a total of 593 districts, 187 have been identified as tribal districts. The tribal districts account for about 59.8% of the total forest cover of the country, whereas the geographical area of 187 tribal districts forms only 33.6% of the total geographical area of the country. It demonstrates that tribal districts are generally rich in forest cover. Forest and tribals are very closely related. The age-old knowledge of tribals regarding forestry can be used in the development of forests. Rather than treating tribals as minor forest produce collectors, they should be made growers of minor forest produce and encouraged to participate in conservation. Based on the forest conservation policy, the following steps were initiated. Social forestry. Social forestry means the management and protection of forest and afforestation on barren lands with the purpose of helping in the environmental, social and rural development. The National Commission on Agriculture has classified social forestry into three categories. These are urban forestry, rural forestry and farm forestry. Urban forestry pertains to the raising and management of trees on public and privately owned lands in and around urban centers such as green belts, parks, roadside avenues, industrial and commercial green belts, etc. Rural forestry lays emphasis on promotion of agroforestry and community forestry. Agroforestry is the raising of trees and agricultural crops on the same land, inclusive of the waste patches. It combines forestry with agriculture, thus altering the simultaneous production of food, fodder, fuel, timber, and fruit. Community forestry involves the raising of trees on public or community land, such as the village pasture and temple land, roadside canal banks, strips along railway lines, and schools, etc. Community forestry program aims at providing benefits to the community as a whole. Community forestry provides a means under which the people of landless classes can associate themselves in tree raising and thus get those benefits which otherwise are restricted for landowners.
फार्म फॉरेस्ट्री जो टर्म अप्लाइड टू द प्रोसेस अंडर विच फार्मर्स ग्रो ट्रीज फॉर कमर्शियल एंड नॉन कमर्शियल पर्पजेज ऑन देयर फार्म लैंड्स. फॉरेस्ट डिपार्टमेंट्स ऑफ वेरियस स्टेट्स डिस्ट्रीब्यूट सीडलिंग्स ऑफ ट्रीज फ्री ऑफ कॉस्ट टू स्मॉल एंड मीडियम फार्मर्स. सेवरल लैंड सच एज दी मार्जिन्स ऑफ एग्रीकल्चरल फील्ड्स ग्रासलैंड्स एंड पैस्चर्स लैंड अराउंड होम्स एंड काउ शेड्स में बी यूज्ड फॉर रेजिंग ट्रीज अंडर नॉन कमर्शियल फार्म फॉरेस्ट्री. Now wildlife, so you would have visited a zoo and may have seen animals and birds in captivity. Wildlife of India is a great natural heritage. It is estimated that about 4-5% of all known plant and animal species on the earth are found in India. The main reason for this remarkable diversity of life forms is the great diversity of the ecosystem which this country has preserved and supported through the ages. Over the years, their habitat has been disturbed by human activities and as a result, their numbers have dwindled significantly. There are certain species that are at the brink of extinction. Some of the important reasons of the declining of wildlife are as follows. Industrial and technological advancement through about a rapid increase in the exploitation of forest resources. More and more lands are cleared for agriculture, human settlement, roads, mining, reservoir, etc. Pressure on forests mounted due to lopping for fodder and fuel wood and removal of small timber by the local people. Grazing by domestic cattle caused an adverse effect on wildlife and its habitat. Hunting was taken up as a sport by the elite and hundreds of wild animals are killed in a single hunt. Now commercial poaching is rampant. Incidents of forest fire. It is being felt that conservation of wildlife is of great significance to the national as well as the world heritage along with the promotion of ecotourism. What steps have been initiated by the government in this direction? Wildlife conservation in India. The protection of wildlife has a long tradition in India. Many stories of Panchatantra and jungle books, etc. have stood the test of time relating to the love for wildlife. These have a profound impact on young minds. In 1972, a comprehensive wildlife act. तो कब बनी थी wildlife act 1972 में ये important है. Which provides the main legal framework for conservation and protection of wildlife in India. The two main objectives of the act are to provide protection to the endangered species listed in the schedule of the act and to provide legal support to the conservation areas of the country classified as national park, sanctuaries and closed areas. This act has been comprehensively amended in 1991, making punishments more stringent and has also made provisions for the protection of specified plant species and conservation of endangered species of wild animals. There are 92 national parks, 492 wildlife sanctuaries. Definitely, abhi change ho gaya, I think. Exact, dekhna padega kya hai. Yahi sari information jo hai, update karna padega aapko alag se. Aur wahi sari information aapko puche jayenge. Covering an area of 15.67 million hectares in the country. Wildlife conservation has a very large. तो आपको दो चीज़ें यहाँ पर देखना है. देखो एक तो है क्या कि how many national parks and wildlife sanctuaries are there and what is their area coverage in percentage. तो दो चीज़ आपको यहाँ पर देखना है. को मतलब मेरे को भी देखना पड़ेगा तो हमको बोल सकते ज़्यादा अच्छा रहेगा. वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन हैज़ ए वेरी लार्ज एम्बिट विथ अनबाउंडेड पोटेंशियल फॉर द वेलबींग ऑफ ह्यूमन काइंड. हाउएवर दिस कैन बी अचीव्ड ओनली व्हेन एवरी इंडिविजुअल अंडरस्टैंड्स इट्स सिग्निफिकेंस एंड कॉन्ट्रीब्यूट्स हिज बिट फॉर द पर्पज ऑफ इफेक्टिव कंजर्वेशन ऑफ फ्लोरा एंड फौना. Special steps have been initiated by the Government of India in collaboration with UNESCO's Man and Biosphere Program. स्पेशल स्कीम्स लाइक प्रोजेक्ट टाइगर. तो ये प्रोजेक्ट टाइगर कब लॉन्च हुआ था 1973 में. 1972 में आया आपका वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट. 1973 में आया आपका प्रोजेक्ट टाइगर एक्ट एंड देन प्रोजेक्ट एलिफेंट जो है 1992 में आया. हैव बीन लॉन्च टू कंजर्व दिस स्पीशीज एंड देयर हैबिटेट इन अ सस्टेनेबल मैनर. तो याद रहेगा 1972, 1973, 1992, राइट. प्रोजेक्ट एलिफेंट
Now, Project Tiger has been implemented since 1973. The main objective of the scheme is to ensure maintenance of viable population of tigers in India for scientific, aesthetic, cultural and ecological values, and to preserve areas of biological importance as natural heritage for the benefit, education and employment of the people. Initially, the Project Tiger was launched in 9 tiger reserves covering an area of 16,339 square kilometer, which has now increased to 27 tiger reserves comprising 70. Okay. द टाइगर पॉपुलेशन इन द कंट्री हैज रजिस्टर्ड, तो ये सर तो चेंज हो गए हैं। चलो, प्रोजेक्ट एलिफेंट वॉज लॉन्च इन 1992 टू असिस्ट स्टेट्स हैविंग रेस फ्री रेंजिंग पॉपुलेशन ऑफ वाइल्ड एलिफेंट्स। इट वॉज एम्ड टू एट एंश्योरिंग लॉन्ग टर्म सर्वाइवल ऑफ आइडेंटिफाइड वायबल पॉपुलेशन ऑफ एलिफेंट्स इन देयर नेचुरल हैबिटेट। द प्रोजेक्ट इज बीइंग इम्प्लीमेंटेड इन 13 स्टेट्स। Apart from this, some other projects such as crocodile breeding project, Project Hangul and conservation of Himalayan musk deer have been also been launched by the government of India. A biosphere reserve. A biosphere reserve is a unique and representative ecosystem of terrestrial and coastal areas which are internationally recognized with the framework of UNESCO's Managed Biosphere Program. The biosphere reserve aims at achieving the 3 objectives. What are they? Conservation of biodiversity and ecosystem, association of environment with development, and international network for research and monitoring. So biosphere reserve the biosphere reserve aims at achieving the 3 objectives. The objectives of biosphere are 3, that is conservation, association of environment with development, and international network and research for research and network and monitoring. Okay, so conservation of biodiversity and ecosystem, association of environment with development. So this is very important because you can be asked ki which one of the following is not an objective of biosphere reserve. So aapko eliminate karna padega tha, to isliye aapko ye sari yaad rakhna padega ki conservation of biodiversity ek ho gaya, dusra ho gaya association of development, sorry, environment with development and international network for research and monitoring. There are 14 biosphere reserves in India. Definitely अभी change हो सकता है, तो इसको भी देखना पड़ेगा कि कितना biosphere reserve है। हम अभी 4 biosphere reserves नीलगिरी, नंदा देवी, सुंदरबंस, गालपप मन्नर, ये जो है आपका have been recognized by the UNESCO on World Network of Biosphere Reserve. अब देखो कितनी अच्छी मैप यहाँ पर दिया गया है, किसका रेंज है, बायोस्फीयर रिजर्व का है, ठीक है। और ये मैप आपको एटलास बुक में नहीं मिलेगा, इसलिए यहाँ से फॉलो करो क्योंकि याद रखना आपको आसान होगा चीज़ें, ठीक है। कोई कंजेशन नहीं है यहाँ पर, सिर्फ बायोस्फीयर रिजर्व मतलब बायोस्फीयर रिजर्व दिया गया है बहुत ही अच्छे से। ऐसे ये मैप आपको एटलास में मिलेगा आई थिंक, बट हाँ ये मिल जाएगा आई थिंक, ओके मिल जाएगा, बट आई थिंक नेचुरल सॉरी क्या बोला हमने बायोस्फीयर रिजर्व के पहले कि क्या फॉरेस्ट पर हमने नेशनल पार्क्स पर ना नेशनल पार्क्स यस, तो वो हो उसका भी साथ में शायद रहेगा। बाय द वे आप यहाँ से फॉलो कर सकते हो जहाँ आपको अच्छा लगे, कोई दिक्कत नहीं। चलो नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में, तो इस बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में आपको पढ़ना है। अच्छा, तो 6 बायोस्फीयर रिजर्व को यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज मिला है, और भी है मतलब, ठीक है, बट इसको यूनेस्को ने रिकॉग्नाइज किया है। तो गालपप मन्नर हो गया, और नीलगिरी हो गया, सुंदरबन हो गया, सिमलीपाल हो गया, ये तो नहीं पढ़ी ना, ये सारे नाम तो नहीं थे भाई, क्या क्या दिखा रहे हैं पर बायोस्फीयर रिजर्व में। देखो नाम क्या क्या था, नीलगिरी, नंदा देवी, ओके पहले नीलगिरी देख लिया हमने, नंदा देवी यहाँ पर देख लिया उत्तराखंड में, नंदा देवी हो गया, ओके 2 हो गया, अब बाकी 4 ही रिकॉग्नाइज किया है, तो सुंदरबन, गालपप मन्नर, ओके 4 बायोस्फीयर रिजर्व, दैट इज नीलगिरी, नंदा देवी, और भी ये सारे है, ठीक है, जैसे ये अगस्ता मलाई हो गया, देन पंचमाड़ी एंड अचनक मार, अमरकंटक, सिमलीपाल, नौकड़ेक, मानस, देन डिब्रू सिखावा, कंचनजंगा, ये सारे इंडिया के बायोस्फीयर रिजर्व से, बट यूनेस्को ने ओनली 4 को रिकॉग्नाइज दिया है, अच्छी बात है। नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व, द नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व द फर्स्ट ऑफ द 14 बायोस्फीयर रिजर्व
ऑफ इंडिया, हाँ हम नंबर 14 है इस डॉक्यूमेंट के अकॉर्डिंग, वॉज एस्टेब्लिश इन सेप्टेम्बर 1986। इट एम्ब्रेसेस द सेंचुरी कॉम्प्लेक्स ऑफ वायनाड, नागरहोल, बंदीपुर एंड मुधुमालाय, द एंटायर फॉरेस्टेड हिल स्लोप्स ऑफ नीलाम्बोर, द अपर नीलगिरी प्लेटू, साइलेंट वैली एंड द सिरुवानी हिल्स। द टोटल एरिया ऑफ द बायोस्फीयर रिजर्व इज अराउंड 5,520 स्क्वायर किमी। द नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व पॉजेस डिफरेंट हैबिटेट टाइप्स, अनस्पॉइल्ड एरियाज ऑफ नेचुरल वेजिटेशन टाइप्स विद सेवरल ड्राई स्क्रब्स, ड्राई एंड मॉइस्ट डेसिडुअस, सेमी एवरग्रीन एंड डोइट एवरग्रीन फॉरेस्ट, एवरग्रीन शोलाज नीलगिरी में बोला जाता है, हमने पढ़ा था, ग्रासलैंड्स एंड स्वाम्स। इट इंक्लूड्स द लार्जेस्ट नॉन पॉपुलेशन ऑफ टू एंडेंजर्ड एनिमल स्पीसीज, नेमली द नीलगिरी टॉर एंड लायन टेल्ड मैकाओ, द लार्जेस्ट साउथ इंडियन पॉपुलेशन ऑफ एलिफेंट, टाइगर, गौर, शंबर एंड चीतल है जो एलर्जी, गुड नंबर ऑफ एंडेमिक एंड एंडेंजर्ड प्लांट्स आर ऑल्सो फाउंड इन दिस रिजर्व, द हैबिटेट ऑफ ए नंबर ऑफ ट्राइबल ग्रुप्स रिमार्केबल फॉर देयर ट्रेडिशनल मूड्स ऑफ हारमोनियस यूज ऑफ द एनवायरमेंट आर ऑल्सो फाउंड हियर, द टोपोग्राफी ऑफ द NBR इज एक्सट्रीमली वैरिड, ranging from an altitude of 250 meter to 2650 meter, about 80% of the flowering plants reported from the western ghats occur in the Nilgiri Biosphere Reserve. Nandadevi Biosphere Reserve, the Nandadevi Biosphere Reserve situated in Uttaranchal includes parts of Chamoli, Almora, Pithoragarh, Bageshwar district. ये उत्तरांचल तो नहीं बोलते, अभी उत्तराखंड बोलते, तो आई थिंक देख सकते हो कि बुक का PDF जो है बहुत पुराना है। द मेजर फॉरेस्ट टाइप्स ऑफ द रिजर्व, तो सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको डेफिनेटली चेक करना पड़ेगा, ठीक है। द मेजर फॉरेस्ट टाइप्स ऑफ द रिजर्व आर टेम्परेट, एट फ्यू इंपॉर्टेंट स्पीसीज आर सिल्वर वुड एंड ऑर्किड्स लाइक लैटीफोली एंड रोडोडेंड्रॉन। द बायोस्फीयर रिजर्व हैज रिच फौना, फॉर एग्जाम्पल द स्नो लेपर्ड, ब्लैक बियर, ब्राउन बियर, मस्क डियर, स्नो कॉक, गोल्डन ईगल एंड ब्लैक ईगल। मेजर थ्रेट्स टू द इकोसिस्टम आर द कलेक्शन ऑफ एंडेंजर्ड प्लांट्स फॉर मेडिसिनल यूज, फॉरेस्ट फायर्स एंड पोचिंग। सुंदरबंस बायोस्फीयर रिजर्व, इट इज लोकेटेड इन द स्वाम्पी डेल्टा ऑफ द रिवर गंगा इन वेस्ट बंगाल, इट एक्सटेंड्स ओवर ए वास्ट एरिया ऑफ 9,630 स्क्वायर किमी एंड कॉन्सिस्ट ऑफ मैंग्रोव फॉरेस्ट, स्वाम्स एंड फॉरेस्टेड आइलैंड। सुंदरबन इज द होम ऑफ नियरली 200 रॉयल बंगाल टाइगर्स, द टैंगल्ड मास ऑफ रूट्स ऑफ मैंग्रोव ट्रीज प्रोवाइड सेफ होम्स फॉर ए लार्ज नंबर ऑफ स्पीसीज, फ्रॉम फिश टू श्रिम्प, मोर देन 170 बर्ड स्पीसीज आर नोन टू इनहेबिट दिस मैंग्रोव फॉरेस्ट, अडेप्टिंग इट सेल्फ टू द सैलाइन एंड फ्रेश वाटर एनवायरमेंट। द टाइगर्स एंड द पार्क आर गुड स्विमर्स एंड दे हंट स्कर्स प्रेज सच एज चीतल डियर, बार्किंग डियर, विल्ड पीक एंड इवन मैकाउस। इन द सुंदरबंस द मैंग्रोव फॉरेस्ट आर कैरेक्टराइज बाई हेरिटेरा फॉर्म्स, स्पेशल स्पीसीज वैल्यूड फॉर इट्स टिम्बर, हेरिटेरिया फॉर्म्स। गल्फ ऑफ मन्नार बायोस्फीयर रिजर्व, द गल्फ ऑफ मन्नार बायोस्फीयर रिजर्व कवर्स एन एरिया ऑफ 1,05,000 हेक्टेयर्स ऑन द साउथ ईस्ट कोस्ट ऑफ इंडिया। इट इज वन ऑफ द वर्ल्ड्स रिचेस्ट रीजन्स फ्रॉम ए मैरीन बायोडाइवर्सिटी पर्सपेक्टिव। द बायोस्फीयर रिजर्व कंप्राइजेस 21 आइलैंड्स विद एस्टुअरीज, बीचेस, फॉरेस्ट्स ऑफ द नियर शोर एनवायरमेंट, सी ग्रासेस, कोरल रीफ्स, सॉल्ट मार्शेस एंड मैनग्रोव्स। अमंग द गल्फ 3,600 प्लांट एंड एनिमल स्पीसीज आर द ग्लोबली एंडेंजर्ड सी काउ, डुगोंग डुगोन। What is this? Among the Gulf's 3,600 plant and animal species are the globally endangered sea cow. अच्छा, globally endangered sea cow. ये कैसे होता है भाई? Dugong, Dugon. And six mangrove species endemic to peninsular India. ये नाम अच्छी है, इसको सर्च करना पड़ेगा. मतलब endangered sea cow, आप तो ये अब कैसा है क्या नहीं है ये आपको देखने से याद रहेगा ज़्यादा, ठीक है? तो Dugong, Dugon सर्च करो और पता लगाओ, ठीक है? तो ये चैप्टर कंप्लीट होते हैं, हम इस वीडियो के इतना तक ही रखते हैं, ठीक है? हम आगे के चैप्टर्स हम नेक्स्ट वीडियो में डील करेंगे, और आई थिंक सॉरी और भी एक है, तो सॉइल्स है, और इसके बाद आई थिंक और भी एक है नेचुरल हैजार्ड्स करके, तो उसके बाद ये बुक ख़त्म हो जाएगा।